नीलम है। तो तेज बोलिएगा नीलम जी, कारण मेरा बताइए। नाम नीलम कहाँ है। से आई हैं? हमारा से आए हैं, बिहार आरा से। से? हाँ, तो कैसे मालूम पड़ा कि मतलब यहाँ कुछ फ्री सर शिविर का लगी? मतलब हम वीडियो देखे थे अच्छा, मोबाइल ठीक पर। ठीक। तो तो उसमें क्या वही बोल रहे थे? सर मतलब बोल रहे थे कि जो मतलब निसहाय है, जिसके पास पैसा नहीं है, हाँ, वो हाँ। आके फ्री में अपना इलाज करवाएं। हाँ, और हाँ। फिर हम एक बार पहले भी आ इलाज चुके करा थे। के सर से गए हैं 1 महीना पहले। ठीक। और ये फिर फ्री वाला था। क्या तो हुआ आपको, क्या तकलीफ था? हमको कमर में दर्द था। अरे हाँ। इनका कमर दर्द इधर आइए डॉक्टर साहब, थोड़ा हम लाइव समझते हैं। इनका कमर दर्द कहाँ है? वही तो गाड़ी नहीं चलाती होंगी। गाड़ी नहीं चलाती हैं, हो सकता है कभी बचपन में गिर गई होंगी, फिसल गई होंगी, करेक्ट। हो सकता है उससे हो, या कोई बैड पोस्चर में काम करती होंगी। लेडीज लोग को जैसे सब्जी काटना, पोछा लगाना, बहुत सारा काम हो गया। तो इस इनका सब इलाज कैसे हुआ? आप इनसे थोड़ा ये जानेंगे कि कितना दिन से था, कितने डॉक्टर के पास गई थी, कितना पैसा खर्च कर चुकी हैं, ये सब चीज़ थोड़ा सा जानेंगे। बताइए मैडम, कब से दर्द है ये? ये दर्द हमको 20-25 साल से है। 20-25 बहुत साल छोटे से? उम्र से। हाँ, हम 8 साल के थे तभी से हमको थोड़ा थोड़ा दर्द था। ज़्यादा देर हम बैठते थे। तो बहुत डॉक्टर के पास गई होंगी। हाँ, बहुत। 18 नंबर ये सर है हमारे। 18वें डॉक्टर हैं हाँ, ये, हाँ। 17 के पास जा चुकी हैं। हाँ, 17 के पास जा चुके हैं, लेकिन कोई आराम नहीं हुआ था हमको। कितना पैसा लमसम खर्च हुआ होगा इस सब में, 17 डॉक्टर के पास हाँ, जाने वो 3-4 लाख रुपया हमारा खर्च हो चुका है। में? इस बार अभी ठीक लग रहा है थोड़ा बहुत? हाँ, बहुत आराम था। पिछले हाँ। बार आए थे तो हमको बहुत आराम हुआ था। तो अच्छा, ये डॉक्टर साहब, ये 5 दिन में ठीक हो गया? अब नहीं होगा इनको? टोटल आज पूछिए, उनका 5वां सेशन नहीं है। जो नहीं भी है। हम लोग 5वां सेशन है आज उनका, अच्छा, मतलब 5वां दिन है। हाँ, हाँ। हाँ, जो भी हम लोग का ट्रीटमेंट होता है 5 सेशन में होता है। किसी का बहुत ज़्यादा गंभीर समस्या है तो उसको नेक्स्ट बार हम लोग 1 महीना के बाद फॉलोअप के लिए बुलाते हैं, लेकिन ज़्यादातर लोगों का ट्रीटमेंट 5 दिन में ही होता है। मैम जी, फ्री में सब काम हो गया आपका तो? हाँ, तो एक बार तो कराए हैं सर से पैसा देकर ना। अच्छा, एक बार कराइए। हाँ। आइए भाई साहब, मुस्कुरा रहे हैं, क्या नाम है? टुन्ना पाल। टुन्ना पाल, कहाँ से? मेरा घर हरसिद्धि है, मोतिहारी। हर सिद्ध, हमू गोपालगंज के हैं, तो हर सिद्धि से लोग आ रहा है जी आपके पास। कैसे मालूम चला इनके बारे में? यहाँ मेरे ससुर जी का इलाज इनके पास हुआ था, उन्हीं से। ससुर जी को क्या हुआ था? वहीं। कमर दर्द। हाँ जी। तो आपको क्या हुआ है? वहीं कमर दर्द और बाँह दर्द। ठीक लग रहा है? हाँ, एकदम कंप्लीट हो गया है, ठीक है। 5 दिन में ही? कहाँ रुके हुए हैं? वहीं मेरा बेटा रहता है, मेडिकल का तैयारी करता है तो उसी के पास रुके जी, हुए थे। जी। अब मालूम कैसे चला कि डॉक्टर साहब वो कर रहे हैं, फ्री शिविर लगा रहे हैं? वो इसे मेरा साला। जो संपर्क में रहते हैं हाँ, आप लोग। हाँ, हाँ। तो अच्छा, कमर दर्द क्या किया आपके साथ? कमर दर्द हुआ था? वहीं जो अपना ही करते हैं नहीं, ट्रीटमेंट। कुछ तो किया हो ना, मतलब उसको प्रेस किए, ठीक ठाक किए ना? हाँ। दवा भी कुछ खिलाए? ना दवा हम नहीं खाए। इहो एगो आप मतलब क्या कर, दवा भी नहीं देते आप? दवा हम लोग जनरली नहीं देते हैं। बहुत ज़्यादा किसी को दर्द है तो टेम्पोररी पेन रिलीफ थोड़ा दिन के लिए, 1-2 दिन के लिए, 5 दिन के लिए देते हैं, और अदरवाइज दवा भी नहीं दे रहे हैं, खाली दवा वाला ठीक कर दे रहे हैं। सिर्फ कायरोप्रैक्टिस से एडजस्ट करके। वाह, क्या नाम है मैडम आपका? सुधा रानीपाल। सुधा, कहाँ से आई हैं आप? हरसिद्धि मोतिहारी अच्छा, ये जी। आपके साथ आई हैं क्या? अच्छा, आपका नाम क्या है? मेरा नाम लल्ला राय हुआ सर। कहाँ से? मनेर शेरपुर से है। मनेर से। आपको क्या हुआ था? हमको कमर में बहुत ज़्यादा स्लिप डिस्क हो गया था। हाँ। और बहुत जगह दिखाए सुनाए, सारे डॉक्टर कह रहे थे कि ये ऑपरेशन ही होगा। अच्छा, कमर का ऑपरेशन होता है क्या? हाँ, ठीक। कि ये ऑपरेशन ही होगा, इसका और कोई इलाज नहीं है। ठीक। तो हम बहुत जगह, मैंने बहुत पैसा खर्चा हम भी कर चुके हैं। हमको 7-8 महीना हो चुका है। इनके बारे में कैसे मालूम चला? इनके बारे में हम यूट्यूब पर वीडियो देख रहे थे, तो देखते देखते फिर हम सोचे कि चलते हैं इनके के पास भी। सब भी सारे डॉक्टर से दिखा लिए, हड्डी नस वाले के पास। दिखाने के बाद में जब वीडियो हम देखे तो इनके पास हम आए। तो हम जब आए थे तो हम टंगा कर आए थे, मतलब अपने पैरों पर नहीं? अपने पैर पर नहीं, हमको 2 आदमी टांग कर ही लाए थे। हाँ। तो हमको पहले ही एक दिन में ही, हमको जब यहाँ आए तो उस दिन इलाज मेरा हुआ। उसके बाद दूसरे दिन जब हम यहाँ आए तो हम अपने पैर पर चल के आए। खड़ा रहिए जरा, ऐसा ही बोल रहे हैं, टंगा के आए थे? हाँ? उनका वो वाला वीडियो है जो 2 लोग टांग के इनको लेके आए थे। हम लगाएंगे इसको, दीजिए। हाँ, वो भी वीडियो है हम लोग के पास, और इनको टांग के लोग लेके आए थे। दूसरा ये तो बिल्कुल हम चल भी रहे हैं, देखिए। अच्छा, ये बताइए बॉस, इधर आइए, ये तो भगवान हो गए फिर। हाँ, भगवान से कम नहीं है। हाँ? भगवान से कम नहीं तो है। टांग के आए थे, आप पैर पे खड़ा है? पैर पर खड़ा है। हमको भी माने आशा उम्मीद खत्म ही हो गया था कि हमारा अब दूसरा कोई इलाज नहीं है, ऑपरेशन ही क्या करा। हुआ था इनको बस? इनको स्लिप डिस्क हुआ था, बहुत सीवियर स्लिप डिस्क था। कैसे ठीक हो गया? हाँ, वैसे ठीक हो गया। और जितना देर करते अभी क्या है आप? हम ड्राइवरी करते हैं। ड्राइवरी करते हैं तो पोजीशन और ये वो। हाँ, तो अभी जितना देर हम खड़ा हैं, इतना देर भी नहीं हम रह पाते थे। मैंने अब कहिए ना कि दोनों मैंने आदमी उठा के टांग के हाँ लाए थे। और अभी अभी ठीक हो गया कि और दिन कुछ चलेगा अभी? नहीं, इनका तो हो सकता है कि और नेक्स्ट 1 मंथ के बाद फिर से इनको बुलाएंगे। हाँ, अगर थोड़ा बहुत प्रॉब्लम होगा तो कंप्लीट ठीक कर देंगे, ताकि अपना बाकी का जिंदगी अच्छे से जी पाए। ड्राइवरी करता है? हाँ, चूंकि यंग है ना। क्या उम्र है?
हमारा उम्र 36-37 साल होगा। 36 साल आइए, क्या नाम बॉस? मनु दीक्षित हमारा नाम है। कहाँ से दीक्षित यहाँ हैं आप? हम आए हैं बक्सर से। कैसे मालूम पड़ा इनके बारे में? हम सर से के यूट्यूब चैनल से जुड़े हुए हैं। हाँ, क्या हुआ आपको? तो हमको बैक पेन था, हम्म, तो अभी हमको काफ़ी रिलीफ है। अच्छा महसूस कर रहे हैं जी आप? बिल्कुल, अच्छा महसूस कर रहे हैं। तो इनको थैंक यू क्यों बोले? बिल्कुल बिल्कुल सर को हम थैंक यू बोले कि हमको जो बैक पेन था वो बहुत हमको आराम मिला है, तो सर का बहुत बहुत धन्यवाद कि और फ्री शिविर है तो और एक्स्ट्रा धन्यवाद कि हमको ट्रीटमेंट मिला। मजा आ गया। बिल्कुल बिल्कुल सर। क्या नाम है आपका? चंदा देवी, चंदा जी कहाँ से आई हैं? गोपालगंज से। अरे बाप रे, हम तो गोपालगंज के। गोपालगंज में कहाँ से? बस में सुकुलवा से। सुकुलवा से आइल बनी? जी। का भइल रहा? पूरा गर्दन में के नस दबा है, डांड में पूरा दर्द तो रहता यहाँ के बारे में रुआ क्या मालूम चलल? हमरा भाई के इलाज हुआ है यहाँ पास। भाई का इलाज पर अभी ठीक लगा था रुआ? जी आए हैं वो। अरे कल आई हैं आप? जी कहाँ है भाई साहब इनके? उधर है। तो ठीक लग रहा है अभी आपको? जी बोला क्या हुआ इनको जी? इनको सर्वाइकल में प्रॉब्लम है, वहाँ भी डिस्क दब, ये नर्व दब रहा है और कमर में भी है, मतलब होल बॉडी पेन है इनको, ज्वाइंट पेन। ठीक हो जाएगा? हाँ, ये चलते चलते गिर जाती हैं, बेहोश होती हैं। अभी पहला सेशन उनका हुआ है, अब तो हम फीडबैक लेंगे कि बेहोश हुई कि नहीं कल के ये बाद। भाई आई कर ओ ना वो कहाँ कर नस दब रहा है यहाँ गेट के का। बारे में क्या मालूम चलता रहा? हम पहले आके इलाज करा चुके हैं अपना। आप खुद क्या जी। हुआ था आपको? हमको ये जो थी कूल्हा उससे उठा नहीं जा रहा था और ठेवना जो है। ये आपको उठवा दिए? हाँ चल कब आए रहा थे है। मिलने इनसे आप? 2 महीना पहले। गजब, मतलब ये तो आप तो अपनी बहन कम- को लेके आए हैं ये फिर। कमाल कर रहे हैं आप ना। कमाल कहिए जो कहिए हम लोग। चलिए, ये सुरेंद्र जी थे कायरो प्रैक्टिशियन, और सुरेंद्र जी का कमाल ये है जी थे कायरो